गीगाबाइट का बोर्ड आपको मिल जाएगा 11,500 रुपये में। प्रोसेसर आपको मिल जाएगा 9th जनरेशन का 20,500 रुपये में। रैम आपको मिल जाएगी 8 GB की 6,000 रुपये में। और SSD आपको मिल जाएगी 3,000 रुपये में। और जब आप इनको प्राइस को आप प्लस करेंगे तो 60,000 के अंदर अंदर आपका एक नया PC बन सकता है, जिसकी वारंटी भी होगी 3 साल की। क्रॉसटेक की एक और वीडियो में खुश आमदीद। आज की वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि कैसे आप 60,000 रुपये के अंदर अंदर रहते हुए, बजट अगर आपका 60,000 रुपये है तो उसके अंदर आप एक नया PC बना सकते हैं, जिसको आपकी कम से कम वारंटी तो मिलने वाली है 1 साल से लेकर 3 साल तक की, वो भी हर पार्ट की। 60,000 वाले PC का हम कंपेरिजन करने वाले हैं 1,20,000 रुपये वाले PC के साथ कि आपको 60,000 में और 1,20,000 रुपये में परफॉर्मेंस का कितना फ़र्क देखने में मिलता है। प्राइस का तो आपकी फ़र्क देखने को मिलता है तकरीबन आधा 1,20 और 60 के अंदर आधा का फ़र्क है, लेकिन हम देखेंगे परफॉर्मेंस में कितना ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलता है। 60,000 के अंदर आप ले सकते हैं गीगाबाइट का B360M, बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, 11,500 की प्राइस में आता है। 8 जनरेशन और 9 जनरेशन को सपोर्ट करता है, जबकि रैम के लिए इसके अंदर डुअल चैनल स्लॉट्स अवेलेबल हैं जो कि सपोर्ट करती हैं अप टू 32 GB तक। आप इसके अंदर रैम को अपग्रेड कर सकते हैं। 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक की आप इसके अंदर रैम्स यूज़ कर सकते हैं, वो भी 32 GB तक। दूसरी तरफ आपका बोर्ड मिलता है Asus का Prime 450MA, जो कि 13,500 की प्राइस में आता है, जिसके अंदर आप 8 और 9th जनरेशन का प्रोसेसर इसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं। रैम यानी कि 4 चैनल्स को सपोर्ट करता है और अप टू 64 GB तक आपको ये रैम का आप इसको अंदर अपग्रेड कर सकते हैं। उसके बाद जहाँ तक बात करते हैं रैम की मेगाहर्ट्ज़ की, तो रैम की मेगाहर्ट्ज़ ये 3466 तक सपोर्ट करता है, यानी कि 11,500 रुपये में आपको मिल रहा है। 8 और 9 जनरेशन को ही सपोर्ट करता है लेकिन 32 GB तक, जबकि 13,500 रुपये में आपको मिल रहा है 9th जनरेशन को ही सपोर्ट करता है लेकिन 64 GB तक, और 4 रैम्स आप इसके अंदर लगा सकते हैं, जबकि 11,500 वाले में आप 2 रैम्स लगा सकते हैं। इसके अंदर आप 3466 तक आप मेगाहर्ट्ज़ की रैम यूज़ कर सकते हैं, जबकि 11,500 रुपये में आप 2,666 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम यूज़ कर सकते हैं। रैम की बात करें तो रैम आपको 8 GB तक की रैम, वो भी 2666 हर्ट्ज़ वाली आपको मिल जाएगी 6,000 रुपये में। जबकि अगर आप अच्छी बिल्ड की तरफ जाते हैं तो उसमें रैम आपको मिल जाएगी 16 GB तक 3000 हर्ट्ज़ वाली, वो भी 12,500 रुपये में। अगर बात करते हैं स्टोरेज की कि 60,000 के अंदर अंदर जो मैंने कंपोनेंट्स ऐड किए हैं उसके अंदर अगर आप स्टोरेज को भी ऐड करते हैं तो आप उसके अंदर ऐड कर सकते हैं 8 डाटा की SSD, जो कि 120 GB की है, 3,400 रुपीज़ में आपको मिल जाएगी। दूसरी तरफ अगर आप अच्छी में जाना चाहते हैं तो आपको SSD M2 128 GB की, जो कि आपको मिल जाएगी HP की, वो भी 6,500 रुपीज़ में। अगर हम 60,000 की प्राइस के अंदर अंदर प्रोसेसर को अगर सेलेक्ट करें तो इसमें मैंने प्रोसेसर सेलेक्ट किया है i3 का 9100F 4 कोर प्रोसेसर है, बहुत अच्छा प्रोसेसर है, 4.2 GHz तक की स्पीड आपको प्रोवाइड करता है। 9th जनरेशन प्रोसेसर है, प्राइस है सिर्फ और सिर्फ इसकी 20,500 रुपये। दूसरी तरफ अगर आप अच्छी बिल्ड की तरफ जाएंगे तो आप यूज़ कर सकते हैं i5 9400F 6 कोर प्रोसेसर है, 2.9 से अप टू 4.1 GHz तक की स्पीड आपको प्रोवाइड करता है। ये भी 9th जनरेशन प्रोसेसर है। i3 जो मैंने यूज़ किया है वो भी 9100F भी 9th जनरेशन प्रोसेसर ही है। अगर आप बात करते हैं 9400F की तो इसकी प्राइस इस टाइम चल रही है 27,000 रुपीज़। अब बात आ जाती है इसके अंदर ग्राफिक्स कार्ड की कि इसके अंदर आपको ग्राफिक कार्ड कौन सा यूज़ करना चाहिए। मैं जो इस बिल्ड के अंदर ग्राफिक कार्ड लेके आया हूँ वो है GTX का 1654 GB 128 बिट DDR5 वाला ये ग्राफिक कार्ड है, जो कि आपकी 4K तक की गेमिंग को आप इसके अंदर चला सकते हैं, आप इसके अंदर गेमिंग एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अब अगर 1080p के साथ आप जाते हैं तो 1080p तक आप इसके अंदर स्ट्रीम भी कर सकते हैं, यानी कि 1080p में आप गेमिंग कर सकते हैं और 1080p में आप स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। दूसरी तरफ अगर आप अच्छी बिल्ड की तरफ जाते हैं तो आपको यूज़ करना पड़ेगा GTX 1660 Ti। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो इसकी प्राइस है 46,500 रुपये, जबकि GTX 1650 अगर आप 60,000 के अंदर अंदर रह के काम करना चाहते हैं तो इसकी प्राइस है 25,000 रुपये। इसके बाद आ जाती है पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं थर्मल टेक की, वो भी 450 वाट की बहुत अच्छी पावर सप्लाई है, आपको तकरीबन 5,000 रुपये के अंदर मिल जाएगी। और उसके बाद अगर आप अच्छी बिल्ड में जाते हैं तो पावर सप्लाई आप यूज़ कर सकते हैं थर्मल टेक की ही, लेकिन 500 वाट की, जो कि आपको मिल जाएगी 6,500 रुपीज़ में। अगर बात कर लेते हैं केसिंग की, अगर आप केसिंग अच्छी वाली केसिंग के साथ जाना चाहते हैं, थोड़ी सी प्राइस अगर आप बढ़ा लेते हैं तो RGB केसिंग के साथ आप जा सकते हैं FSP के साथ, जो कि 12,500 रुपये की, या फिर आप कोई नॉर्मल RGB केसिंग के साथ भी जा सकते हैं।
11,500 रुपये का आपको मदरबोर्ड मिल गया, 6,000 रुपये की आपको रैम मिल गई है, प्रोसेसर मिल गया आपको 20,500 रुपये का। इसके अंदर आपने SSD ऐड की है 3,400 रुपये की। ग्राफिक कार्ड जो है वो है 25,000 रुपये का। सप्लाई की बात करें तो सप्लाई है 5,000 रुपये की। केसिंग की बात करें तो वो है 7,000 रुपये की, या फिर अगर हम नॉर्मल नई केसिंग की तरफ जाते हैं तो वो आपको मिल जाएगी 5,000 रुपये की। अगर हम इन सबको प्लस करते हैं तो आपका बजट बन गया आता है 76,400 रुपये, यानी कि 76,400 रुपये के अंदर आपको ये सारे पार्ट्स मिल सकते हैं नए के नए, वो भी 1 साल से 3 साल की वारंटी के अंदर। अब इसके अंदर आप प्राइस कम कैसे करेंगे कि अगर आपने प्राइस कम करनी है, आपका बजट कम है, जैसे कि मैंने बताया कि 60,000 के अंदर आप PC बना सकते हैं, तो आप प्राइस कम कर सकते हैं ग्राफिक कार्ड के अंदर से। यानी अगर आप ग्राफिक कार्ड यूज़ करते हैं 25,000 रुपये वाले ग्राफिक कार्ड की बजाय आप यूज़ करते हैं RX 570 रेजन की तरफ चले जाते हैं, अगर आप वो ग्राफिक कार्ड यूज़ करेंगे तो वो आपको मिल जाएगा 15,000 रुपये में, यानी कि यूज़ में मिल जाएगा, जो कि आपके प्राइस कम कर देगा। 10,000 रुपये का फ़र्क आ जाएगा। 10,000 रुपये प्राइस कम करके हो जाएगी 66,400 रुपये। अगर आप थोड़ा सा और यानी कि प्राइस कम करना चाहते हैं तो आप केसिंग में से प्राइस कम कर सकते हैं। मार्केट के अंदर आप जाएँ 1,000 रुपये के अंदर 500 या 800 रुपये के अंदर आपको एक केसिंग मिल जाएगी। नॉर्मल सी कोई भी यूज़ में आपको केसिंग मिल जाएगी, उसमें से भी आप प्राइस कम कर सकते हैं, जो कि आपकी 4,000 रुपये ऑलमोस्ट कम हो जाएंगी। 60,000 रुपीज़ के अंदर आपको एक ब्रांड न्यू PC मिल रहा है, जो कि 9th जनरेशन है, 4 कोर है और नए आर्किटेक्चर को सपोर्ट करता है। बजाय इसके कि आप पुराने PCs की तरफ जाएं, यानी कि 4th जनरेशन की तरफ जाएं, 5th जनरेशन की तरफ जाएं, या बाज़ार में आपको हज़ारों PCs मिलेंगे। किसी भी आप दुकान पे जाते हैं तो वहाँ पे हज़ारों के हिसाब से PCs जुड़े हुए हैं, जो कि उन्होंने वो ही बेचने हैं, और उनकी प्राइस भी आपको इतनी ही मिलनी है 50 से 60,000 रुपये के अंदर अंदर। तो क्यों ना इसकी बजाय आप एक नए PC की तरफ जाएं, जो कि 50, 60, 70,000 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा। आप खुद से बिल्ड कर सकते हैं, नया PC बना सकते हैं। 1 से 3 साल के अंदर की आपको वारंटी भी मिल रही है। उसके अलावा आप इंजॉय कर सकते हैं इसके अंदर गेमिंग को, वो भी 1080p तक आप स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, आप एडिटिंग कर सकते हैं। अगर आप जाते हैं हाई एंड बिल्ड की तरफ, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि 1,20,000 रुपये के अंदर आप जाते हैं तो 2 कोर्स का फ़र्क आपको देखने को मिलता है। थोड़ी सी रैम आप बढ़ाते हैं, 16 GB आप रैम करते हैं तो उसके अंदर 3000 हर्ट्ज़ तक आप जा सकते हैं। थोड़ी थोड़ी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने कम की हैं और बजट के अंदर लाने की कोशिश की है कि कम से कम प्राइस के अंदर हम वही चीज़ इंजॉय कर सकें। अगर आपने 4K गेमिंग करनी है तो 1,20,000 रुपये तक की आप प्राइस के अंदर जा सकते हैं। उसके अंदर भी हम थोड़ी सी बहुत कमी पेशी कर सकती हैं, जैसा कि अगर आप 1,25,000 रुपये की बिल्ड के अंदर जाते हैं तो उसके अंदर आप GTX 1660 Ti को अगर आप ऐड नहीं करते, 1660 को ऐड करते हैं तो आपके 10,000 रुपये और कम हो जाते हैं। उसके अलावा अगर आप केसिंग 12,500 वाली RGB केसिंग ऐड नहीं करते, जिसके आगे भी 4 फ़ैन है RGB, बैक साइड के ऊपर भी एक फ़ैन है RGB, उसकी बजाय आप नॉर्मल केसिंग की तरफ जाते हैं, जो कि ग्लास वाली ही केसिंग है लेकिन 1-2 फ़ैन लगे हुए हैं, जो कि देखने में खूबसूरत लगती है, तो वो आपको मिल जाएगी 7,000 रुपीज़ की, यानी कि आप 15,000 रुपये इसके अंदर भी बचा सकते हैं। तो आपकी टोटल बजट आपका बन जाएगा 1,10,000 रुपये का। तो 1,10,000 के अंदर आप एक नया PC ऐसा बिल्ड कर सकते हैं जो कि फ्यूचर प्रूफ है ये, और जिसके अंदर आप चाहे 4K तक गेमिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने गेमिंग करनी है 60 हर्ट्ज़ तक, यानी कि 60 हर्ट्ज़ तक गेमिंग करनी है और स्ट्रीमिंग भी करनी है, तो आप 60,000 वाली बिल्ड के साथ आसानी से जा सकते हैं। थोड़ा सा और पैसे बढ़ा लेंगे, GPU अपना बढ़ा लेंगे और केसिंग अच्छे वाली लगा लेंगे, तो आपको ये ही बिल्ड पड़ जाएगी 76,400 रुपये में। और ये वो प्राइसेस हैं जो मैंने बैठ के यानी कि थोड़ा सा टाइम लगा के सर्च किए हैं कि आप अगर एक नया PC बनाना चाहते हैं तो आप कितने में बनेंगे। अगर आप इंडिविजुअल वेबसाइट्स के ऊपर जाके देखें और अलग अलग से पार्ट आप शिप करवाएं, यानी कि आप मंगवाते हैं अलग अलग, अगर आप अलग अलग पार्ट मंगवाते हैं या तो फिर आप शॉप पे जाते हैं, वहाँ से अगर आप अलग अलग शॉप से अलग अलग पार्ट्स परचेज़ करते हैं वो भी न्यू, तो आपको प्राइस 76,400 से भी कम ही मिलने वाली है। 2-3 हज़ार रुपये आप और भी बचा सकते हैं। थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़नी है और आप एक अच्छा PC बिल्ड कर सकते हैं, वो भी बजट के अंदर। इन पुराने PCs की तरफ मत जाएं, क्योंकि 4th जनरेशन 5th जनरेशन या फिर ये जो पुराना जितने भी आर्किटेक्चर आ रहे हैं, पुराना जितने भी सॉफ्टवेयर्स आ रहे हैं, यानी कि इनको सपोर्ट करते हैं सॉफ्टवेयर, यानी कि 4th जनरेशन 5th जनरेशन को, वो आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहे हैं। तो कोई भी आपकी फ्यूचर प्रूफिंग नहीं है, यानी कि आप फ्यूचर के अंदर गेमिंग आप नहीं कर पाएंगे। अगर आप आगे आगे चाहते हैं तो आगे आगे AAA गेम्स जो हैं वो और भी ज़्यादा अच्छी और भी ज़्यादा हैवी आती जा रही हैं, जिनके अंदर रे ट्रेसिंग ऑन होती है, आप RTX ऑन करते हैं, यानी कि
जिनके अंदर आपको शेडो भी देखने को मिलते हैं और आपको ऐसी चीज़ देखने को मिलती है। फॉर एग्जांपल पानी नीचे पड़ा हुआ है तो पानी भी काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक आपको नज़र आता है। अगर आप उस हद तक जाना चाहते हैं तो आपको फिर और ज़्यादा पैसे भरने पड़ सकते हैं। यानी कि अगर आप जाते हैं कि 260 आप RTX पे आप जाते हैं 2060 तो आपको एक अच्छी खासी प्राइस पे करनी पड़ती है। यानी कि सिर्फ ग्राफिक कार्ड ही 2080 जो ग्राफिक कार्ड है वो है ऑलमोस्ट 2.5 या 3 लाख रुपए का आपको वो कार्ड मिलता है, जिसके अंदर आप अच्छी तरह से गेमिंग कर सकते हैं। उसके अंदर आप प्रोसेसर भी यूज़ कर सकते हैं i9-9900 के। लेकिन ये वीडियो थी सिर्फ और सिर्फ 60,000 के अंदर आप क्या चीज़ ले सकते हैं। इसके बाद मैं एक वीडियो करने वाला हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि अगर आप 4th जनरेशन प्रोसेसर लेते हैं और यही आप 60,000 रुपये में एक नया PC बिल्ड करते हैं, 70,000 में नया PC बिल्ड करते हैं, तो इसमें आपको क्या फ़र्क देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अपने साथ दूसरों का भी ख्याल रखें। दिस इज़ जुनैद चौधरी। अल्लाह हाफिज़।